السلام علیکم ناظرین، میں ہوں شاہد میاں، پروگرام خوابوں سے تعبیر تک کے ساتھ ایشین ٹریڈ ٹی وی کے ساتھ آپ کی خدمت میں، اور اس وقت میں موجود ہوں اسلام آباد وومین چیمبر آف کامرس انڈسٹری میں، اور میرے ساتھ ہے اسلام آباد وومین چیمبر آف کامرس انڈسٹری کی پریزیڈنٹ میڈم رضوانہ آصف۔ آئیے آج ہم ان سے بات کرتے ہیں اور ان سے ان کی سکسیس سٹوری، اور ایز اے پریزیڈنٹ وہ کیا کیا کام کر رہے ہیں اپنے چیمبر کے لیے انٹرنیشنلی اور نیشنلی، وہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ السلام علیکم میڈم۔ جی اللہ کا بڑا احسان، آپ کیسی ہیں؟ سب سے پہلی بات، مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے کہ آج میں آپ سے بات کر رہا ہوں، اور ایک ایسے شخصیت سے بات کر رہا ہوں جو کہ جن کی میں تعارف اگر کراؤں تو مجھے نہیں پتا کہ کون سے ورڈس لے کر آؤں۔ آپ کو ایز اے ایجوکیشنل کنسلٹنٹ کے طور پر آپ کا انٹروڈکشن کراؤں، یا ایز اے پریزیڈنٹ آف وومین چیمبر، بیکاز یعنی کہ مجھے سب سے زیادہ خوشی ہوئی ہے کہ اس سیٹ کے اوپر ایک پروفیشنل لیڈیز بیٹھی ہیں جو کہ سرو کر رہی ہیں۔ تو میڈم، سب سے پہلے تھوڑا سا آپ اپنا بیک گراؤنڈ بتائیے گا، اور کس طرح سے وہ خواب جو بچپن میں آپ دیکھا کرتی تھی ان کی تعبیر کرتے یہاں تک آپ پہنچی، ایز اے پریزیڈنٹ آج آپ اس سیٹ پر ہیں، پلیز۔ بہت شکریہ۔ اصل میں جیسے آپ نے کہا کہ خواب بچپن میں جو دیکھے، ہاں خواب تو میں نے دیکھے ڈیفینیٹلی، اور میں ہمیشہ سے مجھے اچھا لگتا تھا جو کہ خواتین پڑھی لکھی اور جو آج سامنے آتی ہیں۔ تھوڑا سا انٹروڈکشن میں آپ کو اپنا کرواتی ہوں۔ میرا تعلق نوشہرہ سے ہے، اور نام تو جیسے آپ نے لے لیا رضوانہ آصف میرا نام ہے، اور ہم لوگ کا یہ تھا کہ نوشہرہ جب ہم لوگ چھوٹے ہوتے تھے تو کافی مطلب بیکورڈ ایریا ہوتا تھا کے پی کے کا، لیکن ہماری والدہ جو تھی انہوں نے ہم لوگوں کو سب کو بہت زیادہ، وہ خود بھی اور میری نانی جو تھی وہ بھی، امی اور نانی دونوں کو بہت زیادہ پسند تھا کہ وہ خواتین جو ہیں وہ تعلیم کی طرف آئیں، اور انہوں نے ہمیں تعلیم، ہم سب کو بہت انکریج کیا، مطلب ساری فیملی کو۔ پھر آبویسلی جب تعلیم ختم ہو گئی، شادی ہو گئی، تو ساتھ ساتھ ذمہ داریاں بھی بڑھ جاتی ہیں۔ تو لیکن جو چیز ایک ہوتی ہے آپ کی خواہش، یا آپ کی ایک جس کو کہہ لیں، ایک آپ کے اندر ایک ہوتا ہے جذبہ کہ نہیں، مجھے نہ صرف یہ کہ مجھے گھرداری اور یہ سارا کچھ کرنا ہے، لیکن مجھے آگے بھی بڑھنا ہے۔ تو وہ تھی، پھر اس میں انکریجمنٹ بھی ملی، ظاہر ہے ان لاس کا بھی بہت سپورٹ تھا، اور امی اور وہ فیملی تھے نانے حال ماموں اور یہ سارے بھی پیچھے کہ نہیں جی آپ کرو، وی آر ایٹ یور بیک۔ تو پھر بس صرف ایک جو اچ تھا وہ یہ تھا کہ میرے ہسبینڈ جو ہے انہوں نے مجھے کہا کہ آپ نے اگر ٹھیک ہے، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ جو مرضی آئے کرو، لیکن آپ نے بچوں کی جو پرورش ہے، کیونکہ وہ ظاہر ہے وہ خود بھی جاب کرتے تھے اور وہ بہت بزی ہوتے تھے اپنی جاب میں، تو اس میں مجھے کوئی کمی نہیں ہونی چاہیے، یا مجھے کوئی کمپرومائز بچوں کے ڈیولپمنٹ میں یا کیریئر میں، اور گھر میں بھی کوئی مجھے ایسا نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ ہم لوگ کا جو ہے وہ ایک ظاہر ہے ایک بہت پروگریسو قسم کی فیملی ہے، لیکن پھر بھی ایک ہوتا ہے کہ نہیں جی آپ کے گھر میں سارے باکسز ٹک ہونے چاہیے، گھر بھی صاف، بچے بھی صاف، کوئی مہمانداری، الحمدللہ کافی وہ ہمارا مطلب ایک جو ہے وہ کلوز فیملی نیٹ ورک ہوتا ہے سب پاکستان میں، تو آنا ہمارا الحمدللہ، ہاں جی، تو آبویسلی وہ مجھے بھی بہت پسند ہے۔ تو بس وہ پھر یہ ہوا کہ وہ ٹائم کے ساتھ مینیج ہو گیا، اور مجھے لگتا یہ ہے کہ جو کام شاید میں اس طریقے سے گھر میں بیٹھ کے یا وہ نہ کر پاتی، وہ میں نے بہت اچھے طریقے سے سب چیزیں مینیج کی، گھر بھی، بچے، جاب، بزنس، فیملی بھی، فیملی سب۔ تو پھر آپ نے سوچا کہ اب مجھے
कुछ सर्व करना चाहिए आवाम के लिए, अपनी वुमेन्स के लिए। तो ये कैसे ख्याल आपके आया कि स्टार्ट से वेरी स्टार्ट से सोशल थी कि अभी आगे सोशल तो जाहिर होता है। फिर जब आप काम करने के लिए बाहर निकलते हैं और जैसे मैं एजुकेशनल और करियर एडवाइजर हूँ, तो मुझे जैसे जब मेरे बच्चों का टाइम था उनके करियर्स का, तो मुझे समझ नहीं आती थी कि वो क्या करें, किस तरीके से करें, कौन से करियर्स, कौन सी तालीम करें, क्या करें। तो मैं एक इदारे को ढूंढती थी जहाँ पे मैं जाके अपने बच्चों के लिए कुछ चीज़ कोई बात डिस्कस कर सकूं, जो कि मुझे नहीं मिला। तो इस तरीके से मैं इस बिजनेस में आ गई। पहले मैं घर से मतलब जिस तरह फ्रेंड्स को आप गाइड करते हैं, फिर करते करते सबने कहा नहीं इसको बिजनेस के तौर पे आप करें। इसी तरह जब मैं बहुत से लोगों से जब मैं मिलती थी तो मुझे ऐसा लगता था कि हमारे लिए कोई ख्वातीन के लिए कोई एक प्लेटफॉर्म होना चाहिए जहाँ पे कि बहुत से ख्वातीन जाके अपने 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 बिजनेस को, जैसे हम लोग का तो चले एक एजुकेटेड फैमिली और एक पता था कि जी आपने बिजनेस को रजिस्टर करना है और जो भी काम करना है आपने वो प्रॉपर एक प्रोटोकॉल के जरिए करना है। लेकिन जो ख्वातीन जो छोटे पैमाने पे जो भी काम कर रही थी वो बहुत ज़्यादा उनका वो उनको पता नहीं था कि बैंक का काम कैसे खोलने हैं या कोई बिजनेस को रजिस्टर कैसे करना है या आपने टैक्स भी देना होता है। तो एक तो इन दो तीन चीज़ों से जो खवातीन है वो बहुत ज्यादा एकदम से कहाँ लेके जाए, मतलब एक प्लेटफॉर्म होना चाहिए। तो इस तरह जब कि डिस्कशन होती थी या कोई भी इस तरह की बात होती थी तो हम लोग मतलब ढूंढते थे। फिर सडनली मतलब बिल्कुल ही एक एक्सीडेंटली आई मेट समीना फाजिल, जो कि उस वक्त वो भी इन्हीं लाइंस पे काम कर रही थी और वो एक सोच रही थी कि वो एक जिस तरह एक मेन चैम्बर्स हैं या मेल चैम्बर्स हैं जो कि रजिस्टर्ड हैं, इसी तरह फीमेल चैम्बर्स भी होने चाहिए जिसके अंदर जो है वो सिर्फ ख्वातीन के लिए हो, उनकी बिजनेस प्रमोशन के लिए हो, उनको ट्रेनिंग के लिए हो। तो वो इस तरीके से तो हम भी उसी क्या कहते हैं काफिले में शामिल हो गए और फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह वो फिर उनकी काफ़ी ज़्यादा मेहनत उनकी रंग लाई और हमारा फाइनली चैम्बर्स हमने रजिस्टर किया और इस तरह दोनों चीजें साथ साथ चलती। माशाल्लाह मैडम, जब हम इस्लामाबाद वुमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स की बात करते हैं ना, तो नो डाउट आप एक तो पाकिस्तान के कैपिटल सिटी में हब में बैठी इस वक्त पूरी दुनिया की नजर होती है और स्पेशली इस्लामाबाद वुमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स। माशाल्लाह अगर मैं इसकी हिस्ट्री देखूँ और अभी आप लोगों का वर्क देखूँ तो आप लोगों ने नेशनली भी इंटरनेशनल भी बहुत कुछ कर रही हैं। तो बतौर प्रेजिडेंट जब आप आई हूँ तो क्या चीजें थी जिनको लेकर आपने फोकस किया और अपने टिनोर में आगे लेकर चल रही है, स्पेशली खवातीन की प्रमोशन के हवाले से और ट्रेड प्रमोशन के हवाले से, थोड़ा सा मुझे डिटेल में बताइएगा। असल में चैम्बर्स के साथ जैसे मैंने आपको बताया मेरा ताल्लुक बहुत पुराना है, तो इवन अगर मैं एज ए प्रेजिडेंट नहीं भी थी, इवन इलेक्टेड सीनियर वाइस प्रेजिडेंट और एग्जेक्टिव मेंबर में रही हूँ और हम लोग काफ़ी जगहों के पर हम लोग काफ़ी एरियाज जो है वो हम कवर करते रहे हैं ख़वातीन के लिए। और जो भी जो मैं चाह रही हूँ करना वो है ट्रेनिंग्स वगैरह जो है, टाइम मैनेजमेंट और जिस तरीके से हम अपने बिजनेसेस को पाकिस्तानी गवर्नमेंट के साथ या CCP के साथ रजिस्टर करना, वो ट्रेनिंग्स, फिर जो प्रोडक्ट है उसको इंटरनेशनल मेयार के मुताबिक बनाना, वो भी इंटरनेशनल मार्केट तक लेके जाना। तो वो उस तरीके से ये सारी चीज़ें हैं। फिर आपने आपका चैम्बर सभी कामयाब होता है जब उसके अंदर मेंबर्स आए और उनको पता चले कि चैम्बर्स में आप करते क्या हैं, क्योंकि बहुत से लोगों को अवेयरनेस नहीं है कि हमारे जो चैम्बर्स हैं उनका क्या रोल है। तो ट्रेनिंग नहीं लोगों को जी। तो एक जो सबसे बड़ी चीज जो मैं करना चाह रही हूँ, जो हमने पिछली एग्जीक्यूटिव मीटिंग में भी एक चीज डिस्कस की है, वो ये है कि हमने
अवेयरनेस कैसे लेके आनी है स्पेशली इन द यूथ, क्योंकि यहाँ पे जितना भी मेरा एक्सपीरियंस है एजुकेशन सेक्टर में, तो उसमें यही है कि जब भी कोई पढ़ाई ख़त्म होती है तो पेरेंट्स को यही होता है कि हाँ जी अब आपने नौकरी करनी है, वेयर एज हम ये ट्रेन करते हैं शादी करनी है नौकरी ढूंढने। तो जो हमारा हम जो चेंबर्स का एक मकसद है कि हमने खवातीन को एक तो एम्पावरमेंट करना, उनको ये बताना है कि भाई आपने सिर्फ नौकरी नहीं ढूंढनी है, आपने अपना कोई बिजनेस सेटअप करना है, उसको कैसे लीगलाइज करना है। तो अवेयरनेस अमंग यूथ टू हैव देयर ओन बिजनेसेस और टू सेट अप देयर ओन बिजनेसेस और उस उनका जो प्रोडक्ट है उसको कैसे आप देखिए। मैडम मैंने देखा है पूरे पाकिस्तान के चैम्बर्स में मुझे जाने का इत्तेफाक होता है और स्पेशली खवातीन के हवाले से जब हम बात करें तो हमारे जो घर बैठी खातून है ठीक है जिसके हाथ में बहुत अच्छा हुनर है ठीक है, अच्छा उसको पता ही नहीं है कि मुझे किस तरह, उसके पास गाइडलाइन नहीं है कि मुझे अपनी प्रोडक्ट कहाँ लेके जानी है, किस तक पहुँचानी है, फिर इसको ऑर्डर्स कैसे लेने हैं। तो बेसिकली चैम्बर्स का तो मकसद ये ही है ठीक है। अच्छा वो जो घर में खातून बैठी है ठीक है, वो आप तक किस तरह से कांटेक्ट में आए या आप लोग उनसे किस तरह से कांटेक्ट में जाए, ये किस तरह से पॉसिबल हो सकता है जी? असल में हम लोग की मीटिंग्स वगैरह होती हैं, फिर ज़ाहिर है वर्ड ऑफ माउथ होता है, फिर अभी हमारा एक प्रोजेक्ट है जो वुमेन चैम्बर्स का डेवलपमेंट हब है हमारा माशाल्लाह से, और उसमें ये होता है कि वो उसमें हम लोग जो वो ख्वातीन जो के घर में हैं जिनका प्रोडक्ट है या जिनका जिनको पता ही नहीं कुछ जो ऑलरेडी जिनका प्रोडक्ट मतलब कुछ ना कुछ कर रहे हैं जी बिल्कुल, लेकिन उनको ये नहीं पता कि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स पे ये प्रोडक्ट ले जाके उनको कैसे बनाए, कैसे उसको मैन्युफैक्चर करें, कौन से कलर्स यूज करें, बायर्स तक कैसे लेके जाना है, या उस प्रोडक्ट की पैकिंग कैसे करनी है, जो कि बड़ी इम्पोर्टेंट चीज है कि आपका बन तो जाता है प्रोडक्ट लेकिन उसको प्रेजेंट कैसे करना है, ये एक ऐसी चीज है जो कि बहुत सबसे इम्पोर्टेंट है ये बेसिकली बिजनेस का है। तो वो सारी चीजें हमने अब एक हमारा है डेवलपमेंट हब, तो उसके जरिए हम कनेक्ट कर रहे हैं। तो कुछ ट्रेनिंग वर्कशॉप्स वगैरह भी आप लोग ट्रेनिंग वर्कशॉप्स फॉर वुमेन डेवलपमेंट के लिए कर रही हैं आप? तो मैडम बताइएगा थोड़ा सा इस्लामाबाद वुमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स के बारे में, उनकी हिस्ट्री थोड़ी सी बताइएगा, ये कब से यानी कि चैम्बर है और अब तक माशाल्लाह थोड़ा सा इसकी अचीवमेंट्स बताइए हमें और अवार्ड्स इंटरनेशनली या नेशनली जो भी आपने और जो कुछ खवातीन के लिए किया है आप लोगों ने थोड़ा सा वो बताइए डिटेल में। देखिए अगर आप हिस्ट्री या स्ट्रगल देखें तो वो जो काफ़ी लंबी है, मतलब तकरीबन 16-17 साल पुरानी है। जब मैम समीना फाजिल जो हमारी फाउंडर प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैंने जैसे फील किया कोई एक प्लेटफॉर्म होना चाहिए, इसी तरह मैम समीना ने भी उन्होंने भी एक स्ट्रगल शुरू की कि अगर मेल चैम्बर्स हैं तो फिर एक फीमेल चैम्बर्स होने चाहिए जहाँ पे कि खवातीन की आवाज़ सुन सके, उन तक पहुंच सके, उनके प्रॉब्लम सॉल्व कर सके। प्रॉब्लम सॉल्व करने से मेरे मुराद बिजनेस या ट्रेड के प्रॉब्लम्स या उनकी गाइडेंस है। तो खैर वो पहले तो वो हम लोग जब जाते थे मिनिस्टर्स से मिले, मिनिस्टर फाइनेंस से, कॉमर्स से, तो उन्होंने कहा जी ऐसा कोई रूल नहीं, नो लिफ्ट नहीं जी, उन्होंने कहा कोई रूल नहीं है, आपका चैम्बर्स जो है वो वुमेन चैम्बर एज अ वुमेन चैम्बर इंडिविजुअली नहीं हो सकता, रजिस्टर नहीं हो सकता। खैर वो एक्नॉलेज सब करते थे लेकिन जहाँ पे रजिस्ट्रेशन की बात आती थी फिर वो रजिस्ट्रेशन नहीं होगी। फिर खैर हम लोगों ने इतनी स्ट्रगल नहीं छोड़ी, ऑब्वियसली हम भी हर दरवाजा खटखटाते रहे जहाँ जहाँ हमें ये होता था कि नहीं जी हमने तो करना ही करना। फिर हमारा खैर 2002 में जैसे कि एक प्रोसेस शुरू हुआ कि हाँ जी चले कोई एक्नॉलेजमेंट के हाँ जी
ऐसा हो सकता है, लेकिन उसको भी करते करते 3-4 साल उसमें भी लग गए। फिर हमारा जो रजिस्टर हुआ चेंबर्स वो 2006 में, लेकिन हमसे पहले एक और चेंबर को रजिस्ट्रेशन मिल गई थी, जो कि ऑब्वियसली वाज वन ऑफ द स्ट्रगल विच वी वर गोइंग थ्रू। तो वो हो गया, रजिस्टर हो गया, विच वाज अ ग्रेट अचीवमेंट। और हम समझते हैं कि इसके अंदर जाहिर है कि एक हमें भी एक एक्नॉलेजमेंट या एक जिसको कहते हैं मिल गया कि हाँ जी हम भी इतना उसके ऊपर अपने प्लेटफॉर्म से खुश कर सकते हैं। फिर हमने जो है इस तरह चलता रहा, जाहिर है इलेक्शन होते बढ़ता रहा हमारा चेंबर, माशाल्लाह से अभी 300 मेंबर्स हैं। तो मैं इस बात को बहुत प्राउडली कह सकती हूँ कि देखें एक अगर ये इवन दे आर हैंडफुल 300 खवातीन है, लेकिन उनको हमने सिखाया, उनको हमने सिखाया कि आपने अपना बिजनेस रजिस्टर करना है। क्योंकि जब आपको चेंबर्स की मेंबरशिप चाहिए होती है तो आपने आपका जो वो है एनटीएन सर्टिफिकेट होना चाहिए, बैंक अकाउंट होना चाहिए, कंपनी रजिस्टर होनी चाहिए। तो बहुत सी खवातीन को तो ये पता ही नहीं होता था कि जी कंपनी भी रजिस्टर करानी चाहिए, या एनटीएन नंबर का मतलब एक हवा है कि अच्छा जी इसका मतलब तो ये है कि हमारे घर तक टैक्स वाले पहुंच गए। हाँ जी, डरती है। और बैंक अकाउंट खोलने का मतलब था कि बहुत से हस्बैंड्स या पेरेंट्स या फादर्स वो ये समझते थे कि अच्छा इसका मतलब ये कि ये तो भी हमारा हमसे अपना पैसा भी छुपाएंगी। तो इस तरीके से ये भी एक मुश्किल मरहला था कि इसको हमने कैसे कन्विंस किया। और बहरहाल होते होते हो गया, ये अल्लाह का शुक्र है कि चेंबर्स में माशाल्लाह से हमारे वो जो एक मुश्किल मरहले थे वो तो ख़त्म हुए। अब हमने ऑब्वियसली आगे बढ़ना है। तो जो चेंबर्स में हम काम करते रहे हैं अब तक, पहले तो ट्रेनिंग्स हैं बहुत सी जो खवातीन को हमने भी करवाई, फिर स्पीकर्स भी आते हैं, फिर गवर्नमेंट से भी जो हम कहते हैं कि जी आए आप हमें ट्रेनिंग दें, डिफरेंट किस्म की जाहिर है ट्रेनिंग, यानी कि कोई सेमिनार्स प्रैक्टिकली ट्रेनिंग, नहीं जी प्रैक्टिकली ट्रेनिंग भी सेमिनार्स कि वो इन्हीं के ऊपर बेसिकली होती है, रिलेटेड टू गवर्नमेंट। और फिर उसके बाद जाहिर है बहुत सी खवातीन को फाइनेंसिस का प्रॉब्लम है, तो फिर हम फर्स्ट वुमन बैंक से भी काफ़ी हम लोगों ने हेल्प किया, और बैंक से भी जितने भी आते हैं फिर उनको बताते हैं कि जी किस तरह आप फाइनेंसिस को मैनेज करें, और गवर्नमेंट से भी SCP से TDAP से इस तरीके से डिफरेंट टाइमिंग्स पे आते हैं लोग जो कि डिफरेंट टॉपिक्स के ऊपर बताते हैं। तो दूसरा ये है कि जो आप जिसे कह रहे थे कि गवर्नमेंट से क्या, तो गवर्नमेंट का ये है कि देखिए हमें तो एक तो सबसे पहले हर चेंबर के पास एक अपनी जगह हो, जगह होनी चाहिए। तो अभी जाहिर है देखिए हमारा जो चेंबर है वो हम अपनी मदद आपके तहत चला रहे हैं, हमने आज तक विदाउट फंडिंग नॉट एनी पब्लिक गवर्नमेंट सपोर्ट, नो नॉट एट ऑल जी। तो हम अपनी मदद आपके तहत हम इस चेंबर्स को चला रहे हैं। तो जो हम एक जाहिर है एक हमें एक जगह चाहिए, एक डेफिनेटली हाँ जी जहाँ पे हम चेंबर का अपना एक ऑफिस बना सके। और वो उसके लिए भी स्ट्रगल हमारी डे फर्स्ट से है, हम डिफरेंट दरवाजे खटखटाते रहते हैं, अभी तक तो कहीं किसी को बात सुनी नहीं आ रही है, पता नहीं क्या होता है। नहीं अभी तो नया पाकिस्तान नई गवर्नमेंट है, नया अज़म है, तो अभी तो हमारे जो इमरान खान सर प्राइम मिनिस्टर है वो तो वैसे भी इस चीज को भी यकीन रखते हैं कि खवातीन को एम्पावर होना चाहिए, और इसके लिए बहुत सारे काम हो भी रहे हैं। जी जी जी, तो उम्मीद पे जैसा मैंने कहा दुनिया कायम है, इंशाल्लाह वो हो गया। तो फिर फ्यूचर प्लान तो हमारा यही है कि जी हम एक ऑफिस का अपना वो एक तो अपनी हम जगह हो हमारे पास जहाँ पे कि हम एक इंक्यूबेशन सेंटर जिसको बोलते हैं वो भी हम अपना खोलें, ताकि खवातीन को प्रॉपर ट्रेनिंग, जैसे हमारा अभी डेवलपमेंट हब है ये भी इसमें भी काफ़ी ज़्यादा एक अचीवमेंट है जी, नो डाउट जो के एक कनेक्शन है बिटवीन द
the manufacturers and buyers और उसको किस तरह identify करना है, product को कैसे वो करना है उसको, तो ये भी एक achievement है हमारी. तो इसी तरीके से ये सारी चीजें जो है हम साथ साथ लेके चलते हैं. जैसे मैंने क्या आपको कहा ये जो हमारा प्लान है वो यही है कि हम जो यूथ है हमारी उसको हम कैसे बताएं कि मतलब वुमेन चेंबर्स क्या करता है, उनकी अवेयरनेस और उनको सारा गाइडलाइंस. बिल्कुल ठीक है. अच्छा मैडम थोड़ा सा ये बताइए कि इस्लामाबाद वुमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री ने इंटरनेशनली अब तक खवातीन के लिए कुछ इवेंट्स वगैरह कुछ ऑर्गेनाइज किए हों या जिसमें या पार्ट बने हों आप लोग, थोड़ा सा डिटेल प्लीज. जी बिल्कुल, बहुत अच्छा क्वेश्चन है. वी हैव बीन गोइंग टू डिफरेंट एक्सपोज जो बाहर हमारी हमारे डेलीगेशन जाते रहे हैं, यूरोप में, तुर्की में, ऑस्ट्रेलिया और मुख्तलिफ जगहों के पर हम जाके वहाँ पे एग्जिबिशंस में बहुत एक्टिवली हमारी पार्टिसिपेशन होती है और उससे काफ़ी ज़्यादा खवातीन को बिजनेस भी मिला है. अभी हम लोग जो इस साल हम लोग प्लान कर रहे हैं हमारा यूएसए, कनाडा, कनाडा तो भी रिसेंट हम लोग कर रहे हैं अप्रैल में शायद. जी जी, कनाडा और यूएसए और ऑस्ट्रेलिया. तो ये हम लोग खवातीन के ग्रुप्स लेके जाते हैं और वहाँ पे जाते हैं फिर हम बी टू बी और बी टू सी यानी कि आपकी एक्सपोज वगैरह होती है. सेकंडली एक आम कासूर ये जाता है खवातीन में कि ये इस्लामाबाद चैम्बर है, ये लाहौर वुमेन चैम्बर है, ये पेशावर वुमेन चैम्बर है. क्या एक यानी कि कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए कि जैसे आप इस्लामाबाद वुमेन चैम्बर है नॉट फॉर ओनली फॉर वुमेन फॉर यानी इस्लामाबाद इनको रिप्रेजेंट करता है. मेरे ख्याल में पूरे पाकिस्तान की खवातीन इससे रजू कर सकती हैं, कोई प्रॉब्लम हो आप लोगों के साथ कांटेक्ट में आ सकती है, ऐसा है कि नहीं? थोड़ा सा नहीं, बिल्कुल ऐसा है. हम लोग वैसे भी जो खवातीन चैम्बर्स हैं आपस में भी उनका काफ़ी कनेक्शन होता है. हम एक दूसरे के एक्सपो वगैरह में जो एग्जीबिशन लगती हैं हम पार्टिसिपेट करते रहते हैं. वेयर इज इस्लामाबाद चैम्बर इज कंसर्न, देखिए हम तो कैपिटल में बैठे हैं ना, तो हम तो ये बोल ही नहीं सकते कि हम लाहौर चैम्बर है या हम सिर्फ एक एक इस्लामाबाद में एक स्पेसिफिक चैम्बर है जो कि जी हम तो कैपिटल में है ना, तो हमारा तो हमारे लिए तो ऐसा कोई इशू नहीं है. जी बिल्कुल, फ्यूचर के कुछ प्लान्स बताएं आप यानी कि एज ए बतौर प्रेसिडेंट वुमेन चैम्बर के तौर पर खवातीन की स्किल्स को डेवलप करने के लिए. जी जैसे हम लोग पहले भी ये डिस्कशन करते हैं, जैसे एक तो ये हब है, फिर दूसरी ये है कि खवातीन के हम लोग हर महीने हम लोग की मीटिंग्स होती है जिसपे तकरीबन हम हर एक को इन्विटेशन तो देते हैं, तो तकरीबन ग्रुप ऑफ मे बी 100-150 खवातीन होती हैं. और फ्यूचर प्लान भी हमारा यही है ऑब्वियसली कि हम इसको एक तो मेंबरशिप जैसे हमने बढ़ानी है, जैसे अवेयरनेस करनी है और इसी तरीके के हम लोगों ने अभी तो हम जैसे पाकिस्तान में हम लोगों ने काफ़ी काम किए, तो इंटरनेशनल लेवल पे अब इसको हम लेके जाना चाह रहे हैं. हमारी वेबसाइट के ऊपर भी हमने जो है हर अपना एक को बनाया हुआ है, हर पूरी इंफॉर्मेशन है, पूरी प्रोजेक्टिविटी है, उसके ऊपर कोई भी देख सकता है, कोई भी कांटेक्ट कर सकते हैं. तो अब हम उसको जाहिर है कि इंटरनेशनल लेवल पे हम उसको कर रहे हैं. मैडम कोई मैसेज न्यू यानी कि ये न्यू जनरेशन के लिए और खवातीन के हवाले से जो कि कोई ऐसा मैसेज दें आप? मैसेज तो जाहिर है देना चाहूंगी मैं, और वो ये है कि इंस्पिरेशनल मैसेज, कोई भी काम जो कि आप करना चाहते हो आप ये ना समझो कि यू आर अ फीमेल एंड यू कैन नॉट डू, या आप कोई भी काम ऐसा है जो कि आप ये समझते हैं कि चूंकि मैं एक खातून हूँ या मैं एक फीमेल हूँ तो मैं मुझसे ये काम नहीं होगा. कोई भी काम इम्पॉसिबल नहीं है. अभी तो इंटरनेट की वजह से या उसकी वजह से कोई काम इम्पॉसिबल नहीं है, आप घर में भी बैठ के काम कर सकते हैं. और इससे अगर आपकी
इनकम आप जनरेट करते हैं थोड़ी सी, तो वो आपके लिए, आपके घर के लिए, आपकी फैमिली के लिए वो बहुत ज़्यादा उसका फ़ायदा होता है। और मैं समझती हूँ कि जो वर्किंग वुमेन है या जो काम करने वाली ख़वातीन हैं, चाहे वो कोई भी हो, वो एक बेहतर इंसान होती है। और वो ना सिर्फ अपने लिए, अपने घर के लिए, बल्कि पूरे माशरे के लिए वो उसकी जो सोच होती है वो बहुत पॉजिटिव होती है। नो डाउट। जी दाजरीन, आपने सुनी बातें प्रेसिडेंट वुमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री इस्लामाबाद की। तो इसके साथ शाहिद मियां को इजाज़त दीजिए अगले प्रोग्राम तक के लिए। खुदा हाफिज़।